हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने हिंदी यूट्यूब चैनल टेक ऑनलाइन में। तो फ्रेंड्स, आज हम अपने जो डेस्कटॉप सिस्टम है उसमें इस एसएसडी को इंस्टॉल करने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक रिवेरा की एसएसडी है 120 GB। तो एसएसडी के बारे में मैंने बहुत कुछ सुना है कि काफ़ी तेज़ चलती है और इसकी स्पीड जो है वो 6 Gbps है। 6 GB पर सेकेंड ये डाटा ट्रांसफ़र कर सकती है। तो आज हम इसको अपने डेस्कटॉप में लगाएंगे। ये मेरा एक डेस्कटॉप है जिस पे अभी विंडोज़ 7 चल रही है और ये जो प्रोसेसर है मेरा वो मैं i3 यूज़ कर रहा हूँ। 4 GB रैम और 4th जनरेशन का मेरा प्रोसेसर है। तो आज इस पे हम करके देखेंगे, ये लगा के देखेंगे कि क्या स्पीड में इम्प्रूवमेंट होती हैं। पहले मैं अपने सिस्टम की स्पीड मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसी क्या चल रही है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, फिर ऐसे तो कंप्यूटर खोलने में इतना टाइम लगता है, फिर कुछ भी मैं खोल रहा हूँ अगर तो काफ़ी टाइम लगता है। ये देखिए, तो ये काफ़ी ये प्रोसेस होने में काफ़ी टाइम लगता है। ये तो जो भी ये फाइल्स वगैरह हैं ये खुलने में काफ़ी टाइम लग रहा है। तो जैसे मैं कोरल ड्रा ओपन करके देखता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब हम इसमें एसएसडी लगाएंगे और देखेंगे कि क्या स्पीड बढ़ती है, क्या कैसे। जैसे मैं गूगल क्रोम ओपन कर रहा हूँ तो इतना टाइम लग रहा है। और अब मैं इसको रिबूट करके देखूँगा, इसको रिस्टार्ट करके देखते हैं कि कितना टाइम लगता है ओपन होने में, स्टार्ट होने में। ये अभी हार्ड डिस्क पे चल रहा है और विंडोज़ 7 ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें पड़ा है और गीगाबाइट का मेरा ये 22 स्टार का इसमें पड़ा हुआ है मदरबोर्ड। अब स्टार्ट करेंगे हम इसको। ये मेरा सीपीयू है इधर। तो इतने टाइम में मेरा जो सिस्टम है वो ओपन हो चुका है। अब हम इसमें इंस्टॉल करेंगे एसएसडी और देखेंगे क्या इम्प्रूवमेंट्स हो सकते हैं। तो बात की जाए एसएसडी की, तो एक रिवेरा की एसएसडी है 120 GB और ये आपको मार्केट में 1500 रुपये तक का मिल जाएगी। 1500 या 1600 रुपये इस टाइप में आपको मिल जाएगी। तो चलिए जल्दी से इंस्टॉल करते हैं इसको और आपको दिखाते हैं कि क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। देखिए, यहाँ पे हमारे जो है हार्ड डिस्क लगी हुई है और हमको इसकी जगह पे एसएसडी लगानी है। लेकिन ये 120 GB केवल एसएसडी है, तो इसलिए मैं हार्ड डिस्क और एसएसडी दोनों को इंस्टॉल करूँगा इसमें। तो ये मेरा जो हार्ड डिस्क है ये डाटा के लिए हो जाएगा और इस पर मैं ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करूँगा। तो उसके लिए यहाँ पे मिल जाता है हमको एक साटा केबल, इससे हम लगाएंगे एसएसडी को। तो जल्दी से इसको करते हैं ओपन। ये हो गई है ओपन और बहुत ही लाइट है, ज़्यादा से ज़्यादा 20 या 25 ग्राम की होगी बस, एकदम बहुत ही हल्की। अब करना क्या है, हमको इसको पावर देना है। तो यहाँ पे मिल जाएगा हमको पावर सेक्शन, कहाँ पे है, यहीं पे होना चाहिए। ये मिल गया हमको साटा पावर, इसको हम यहाँ पे लगा देंगे और ये साटा केबल
इसको ऐसा लगा दिया हमने और इसको हम यहाँ पे सेट कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, तो हमारी SSD हो चुकी है सेट, एकदम फिट एंड फाइनल। अब इसमें हम विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे और चेक करेंगे कि कैसा हमारे जो सिस्टम की स्पीड है वो बढ़ी है या नहीं। तो चलिए इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करके देखते हैं।
फ्रेंड्स जो विंडोज़ 10 है हमारे CPU में इंस्टॉल हो सकती है। और अब आप इसकी स्पीड देख सकते हैं कि कितनी हो गई है। जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ देखते हैं ये तुरंत खुल जा रहा है ऐसे है। जहाँ पे भी मैं क्लिक कर रहा हूँ तो काफ़ी ज़्यादा स्पीड बढ़ चुकी है हमारे PC की। तो अगर आप SSD कराना चाह रहे हैं तो बेफिक्र होकर करा सकते हैं। जैसे देखिए जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ किसी ऐप पे कितनी फास्ट मेरा सिस्टम जो है वो चल रहा है। अब इसको एक बार रिस्टार्ट करके देखते हैं कि कितनी समय में बूट करता है। तो करते हैं इसको रिस्टार्ट। विंडोज़ 7 में लगभग मुझे 2 से 3 मिनट का टाइम लग जाता है। अब इसमें हम देखते हैं और ये किया मैंने इंटर। अब यहाँ से बूटिंग ये देखिए कितनी फास्ट मेरा जो है सिस्टम वो खट से खुल गया है। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।